क्या आपको भी लगता है कि जब कोई आपको याद करता है तभी आपको हिचकी आती है? नहीं भाई, सच तो यह है कि हिचकी का याद करने से कोई ताल्लुक नहीं है। हमारे सीने और पेट के दरमियान एक मसल होता है जिसे डायफ्राम कहते हैं। जब ये अचानक सिकुड़ता है तो हमारे गले में मौजूद आवाज पैदा करने वाला हिस्सा वोकल कॉर्ड्स एकदम बंद हो जाते हैं, जिससे वो मशहूर आवाज निकलती है। लेकिन ऐसा होता क्यों है? जब आप बहुत जल्दी में खाना खाते हैं, बहुत ज्यादा कोल्ड ड्रिंक पीते हैं या अचानक जज्बाती हो जाते हैं तो डायफ्राम का तवाजुन बिगड़ जाता है। इसे रोकने का सबसे आसान तरीका यह है कि अपनी सांस को 10 सेकंड के लिए रोक लें या ठंडा पानी पी लें ताकि डायफ्राम दोबारा नॉर्मल हो सके। वैसे आपको हिचकी रोकने का कौन सा तरीका पता है? 2-3 मुझे भी बता देना।